भोली चिड़िया का दोस्त बेटे की कहानी। ये कहानी एक प्यारी सी चिड़िया और एक छोटे से लड़के के दोस्ती की है, जो हमें जीवन में सच्चे दोस्ती और रिश्तों की महत्ता समझाती है। एक छोटे से गांव में भोली नाम की एक चिड़िया रहती थी। उसका रंग नीला था और उसकी चहचहाहट सुनकर गांव के लोग खुश हो जाते थे। वो हमेशा आसमान में उड़ती रहती थी और दुनिया को अपनी आंखों से देखती थी। गांव में एक छोटा लड़का भी रहता था जिसका नाम बबलू था। बबलू को चिड़ियों से बहुत प्यार था, खासकर भोली से। वो दिन रात भोली को देखता रहता था और उसकी चहचहाहट से उसका दिल बहुत खुश होता था। लेकिन भोली चिड़िया एक शर्मीली प्राणी थी, जो किसी से जल्दी दोस्ती नहीं करती थी। वो कभी बबलू के पास नहीं आती थी, लेकिन बबलू ने कभी हार नहीं मानी। वो उसे प्यार से बुलाता और धीरे धीरे भोली उसकी ओर आकर्षित होने लगी। एक दिन बबलू ने एक योजना बनाई। वो अपनी छोटी सी झोली में कई रंग बिरंगे बीज डालकर भोली के पास पहुंचा। उसने बीजों को जमीन पर फैला दिया और धीरे धीरे पीछे हटते हुए चुपचाप बैठ गया। भोली, जो बीजों के पास आई, ने उन बीजों को देखा और धीरे धीरे खाने लगी। बबलू ने देखा कि भोली ने उसकी तरफ देखा और उसकी आंखों में एक खास चमक थी। वह जानता था कि अब भोली उसे पहचानने लगी थी। धीरे धीरे भोली और बबलू की दोस्ती और भी गहरी हो गई। हर दिन बबलू चिड़िया के लिए बीज लाता और भोली उसे चुपचाप खाती रहती। कभी कभी वह अपनी चहचहाहट से बबलू को धन्यवाद भी कहती। बबलू को भोली के साथ समय बिताना बहुत अच्छा लगता था। वो उसे अपनी छोटी छोटी बातें बताता, अपनी खुशियां और दुख भी। भोली ने भी उसे अपनी उड़ान की बातें बताई। वो उसे आसमान की सैर करवाने का ख्वाब दिखाती थी। एक दिन गांव में बाढ़ आई। नदी का पानी बहुत बढ़ गया था और सारे खेतों में पानी भर गया था। बबलू के घर भी पानी घुस आया। बबलू घबराया हुआ था, लेकिन वह सबसे पहले भोली के पास गया। उसे डर था कि भोली का घर भी बाढ़ में बह गया होगा। वह जंगल की ओर भागा, जहां भोली अक्सर रहती थी। जब वो वहां पहुंचा, तो देखा कि भोली एक ऊंचे पेड़ की शाखा पर बैठी थी। उसकी आंखों में चिंता थी, लेकिन वह सुरक्षित थी। बबलू ने उसे आवाज दी, भोली, तुम ठीक हो? भोली ने चहचहाकर जवाब दिया, हाँ बबलू, मैं ठीक हूँ, लेकिन मुझे डर है कि मेरे दोस्त अब कहाँ होंगे। बबलू ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम अकेली नहीं हो भोली, मैं तुम्हारे साथ हूँ और हम साथ मिलकर इस मुश्किल वक्त का सामना करेंगे। बबलू ने न केवल भोली का साथ दिया, बल्कि उसने बाढ़ के बाद जंगल में और गांव में रहने वाले सभी जानवरों की मदद की। वो हर रोज भोली के पास जाता और उसे बीज देता। भोली के साथ उसकी दोस्ती और गहरी हो गई थी। अब वो केवल बीज नहीं लाता था, बल्कि उसे अपनी छोटी सी दुनिया के बारे में बताने के लिए भी आता था। वो उसे अपनी जीवन की छोटी छोटी खुशियां और दुख साझा करता। समय के साथ बबलू बड़ा हुआ, लेकिन उसकी दोस्ती भोली से कभी कम नहीं हुई। वो अब भी भोली को अपनी जिंदगी का सबसे अच्छा दोस्त मानता था। भोली भी अपनी चहचहाहट से उसकी जिंदगी में खुशियां भर देती थी। एक दिन बबलू को एक नई चुनौती का सामना करना पड़ा। गांव में एक बड़ा मेला लगने वाला था और वहां पर सबको अपना हुनर दिखाने का मौका मिलता था। बबलू ने सोचा कि वह भी कुछ खास दिखाना चाहता है। उसने भोली से कहा, भोली, मैं मेला में अपना हुनर दिखाने के लिए जाना चाहता हूँ, लेकिन मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। क्या तुम मेरे साथ आओगी? भोली थोड़ी देर चुप रही, फिर उसने अपनी चहचहाहट में कहा, बबलू, मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ सकती। मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। मेले के दिन बबलू और भोली दोनों एक साथ मेले में गए। बबलू ने भोली को अपने साथ मंच पर बुलाया और दोनों ने मिलकर एक शानदार प्रदर्शन किया। भोली ने अपनी चहचहाहट से सबको मंत्रमुग्ध कर दिया और बबलू ने उसे अपनी छोटी छोटी कहानियां सुनाते हुए लोगों को खुश किया। उनका प्रदर्शन इतना शानदार था कि लोगों ने उन्हें खूब सराहा। बबलू ने भोली को धन्यवाद कहा, तुमने मुझे कभी अकेला महसूस नहीं होने दिया। तुम्हारे साथ मेरी दुनिया और भी खूबसूरत हो गई। भोली ने मुस्कुराते हुए कहा, बबलू, तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो और